हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम वाहिद है। मैं सैमसंग से अभी जो डबल डोर में मॉडल सेगमेंट में बता जा रहा हूँ। नया जो मॉडल आया है, दिस इज़ द डबल डोर सेगमेंट। आप देख सकते हैं सारे कलर्स यहाँ पे अवेलेबल है। आपको 253 लीटर से स्टार्टिंग रेंज रहेगा इसका स्टोरेज आके। आपको एंडिंग आपको 670 लीटर्स तक भी है ये सैमसंग ब्रांड में। आप देखें तो आप इसमें नया जो मॉडल 2020 में अभी जो लॉन्च किया है ये आपको ये ऑनियन और पोटैटो बास्केट से लॉन्च किया है। दिस इज़ द मॉडल, आप देख सकते हो। इसका होल के वजह से आपको ऑनियन का फोटो स्टोरेज, एडिशनल स्टोरेज में आपको लॉन्ग ड्यूरेबिलिटी आता है, एडिशनल स्पेस का। दिस इज द टॉल बाय डिजाइन बोलते हैं इसको आपको। अच्छा, प्राइस कितना जी? प्राइस आके आपको MRP 27,990 है और ऑफर प्राइस 25,290। 25,290। इसमें आपको कैशबैक ऑफर्स भी अवेलेबल है थ्रू सेलेक्टेड डेबिट कार्ड्स एंड क्रेडिट कार्ड्स। ओके दिस इज द ग्लोबल नंबर 1 ब्रांड, द रेफ्रिजरेटर ब्रांड। ओके इसमें देखें तो आपको अंदर जो देखें तो फ्रीजर पार्ट यहाँ पे अवेलेबल है। ओके दिस इज द फ्रीजर पार्ट एंड दिस इज द फ्रिज पॉट। ओके इसमें आपको इजी स्लाइड ऑप्शन भी है। आप इजी स्लाइड बोले तो आपको देख सकते हैं, जैसा आपको मटेरियल अंदर है, पुल करके आपको स्लाइडिंग ऑप्शन का भी ट्रे अवेलेबल है। ओके और टेम्परेचर भी कंट्रोल कर सकते हैं? टेम्परेचर ये स्टार्टिंग मॉडल में अंदर दे रहा है। ओके टेम्परेचर का एडजस्टमेंट इधर है, फ्रीजर अच्छा। फ्रिज का ऑप्टिमल कोल्डेस्ट कोल्ड। ओके और ये जो टफ एंड ग्लास है 175 kg तक भी आपको संभल सकता है। ओके और ये बिग बास्केट है आपको वेजिटेबल का बड़ा दिया गया है। ये टफ एंड ग्लास है। इसमें देखिएगा तो आपको एक्ट्रेस भी अवेलेबल है। सारे ब्रांड्स में आपको मैक्सिमम अवेलेबल नहीं रहते, सारे एक्स भी आप स्टोर कर सकते हैं, इजी कस्टमाइज भी कर सकते हैं आप। ओके ओके, इसमें एडिशनल दूसरा मॉडल देखा गया तो दिस स्टार्टिंग मॉडल इन डबल डोर सेगमेंट, न्यू मॉडल ओके डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी से। ओके इससे आपको क्या हो रहा होता है, पावर सेविंग हो रहा ओके और आपको नॉइस एंड वाइब्रेशन का भी लेवल कम होता। पावर यूनिट्स कितना? इसका क्या देखेगा तो लास्ट ईयर जो देख रहे हैं 2019 मॉडल। ओके देखेंगे 3 स्टार मॉडल जो दे कंजप्शन कर रहा 243 यूनिट्स। ओके अभी 2020 मॉडल में 2 स्टार सेम यूनिट्स। 2020 मॉडल। अच्छा, कैपेसिटी भी 253 लीटर 250 वो भी सेम? वो ओके आपको एक ध्यान में रख के खरीदना पड़ेगा। अच्छा, 2019 मॉडल में ये ऑनियन ट्रे नया आया, 2020 में 20 में लॉन्च करा है। अच्छा, जैसा model वो टाइम पे हाइट भी ज़्यादा हो गया। बड़ा दिख रहा आपको, बड़ा फ्रिज का जैसे भी दिख रहा। ओके लंबा जैसा। और 2020 में जो अभी कन्वर्टेबल, आपको तो मालूम है 2018 से अभी कन्वर्टेबल मॉडल से आपको सैमसंग में जैसे न्यू मॉडल में नॉन कन्वर्टेबल देखा गया तो आपको कन्वर्टेबल फ्रीज में सारे मॉडल्स भी अवेलेबल है। दिस इज द स्टार्टिंग मॉडल। अच्छा स्टार्टिंग मॉडल में कलर वेरिएंट है, 2 Okay. कलर से यहाँ पे अवेलेबल है। कलर चाहे तो आपको मिल जाए आपको। अच्छा, कलर्स क्या क्या है? इसमें कलर देखा जाए तो आपको एक मिनट, ओके ओके, प्रॉब्लम नहीं, कलर्स ओके कलर्स आपको प्लेन सिल्वर में मिल जाता, प्लेन ब्लैक में मिल जाता, Okay. कस्टमाइज्ड फ्लावर डिजाइन ओके मैक्सिमम आपका इंटीरियर स्ट्रक्चर से आप कौन सा भी ले लो आपको मिल जाता कलर्स। ओके इसमें आपको देखा जाए तो कन्वर्टेबल फ्रीजर ऑप्शन, Okay. मोस्ट एडवांटेज फीचर। आपको जैसा मानसून सीजन में फ्रीजर ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता, ओके मानसून में विंटर में आपको फ्रीजर सेक्शन इस्तेमाल नहीं करते। जब इसको कन्वर्ट करके फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हैं और मोर स्पेस भी आ जाता, 82 लीटर्स का पावर कंजप्शन भी कम होता। अब जिसमें आपको प्लेस ज़्यादा कम हो रहा आप कन्वर्ट करके इसमें शिफ्ट कर सकते हैं। Okay. वेजिटेबल्स, फ्रूट्स सेम इसी स्लाइड ऑप्शन सेम एज टी रहता, टफ एंड ग्लास भी सेम एज टी रहता। आपको कन्वर्टेबल मोड से कॉम्पिटिशन ब्रांड्स, दूसरे ब्रांड्स हैं ना आपको, जैसे मार्केट में LG है, वर्लपूल है। वर्लपूल में तो जैसा मार्केट कन्वर्टेबल फ्रीजर नहीं है, ऑप्शन ही नहीं? नहीं है। ओके जैसा LG में देखे गए तो आपको कन्वर्टेबल फ्रीजर है, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम सारा इनबिल्ट है। अच्छा, जैसे अंदर है, अंदर रहता। ओके जैसे आपको डिजिटल टेक्नोलॉजी में आपको डिजिटल ही अच्छा, वो 3-in-1 कन्वर्टर है ना, 5-in-1 कन्वर्टर? 5-in-1 कन्वर्टर सिर्फ ओनली सैमसंग। अच्छा, सैमसंग में देखा गया तो आपको 5-in-1 LG में नहीं रहता 5-in-1? 5-in-1 नहीं, अच्छा, कोई अदर ब्रांड्स में भी नहीं रहता? हायर में दिया गया है, हायर में? लेकिन उसका टाइम जो कन्वर्शन जो पीरियड रहता है आपको, हम्म। दिस द कन्वर्ट इन ओनली 28 मिनट्स। ओके
फ्रीजर से फ्रिज को कन्वर्ट होने के लिए ये 28 मिनट्स में कन्वर्ट हो जाता ओके है। और आपको पावर बीच में चले गया, पावर ब्रेक हुआ, फिर पावर आया, फिर मोड चेंज नहीं होता। ओके कॉम्बिनेशन और एक बार टाइमिंग सेट करना, टेम्परेचर सेट करना। सेट करना पड़ता। आप बोल गए इसमें राइस ऑफ फूड पेस्ट हो जाए। ओके दिस द मोस्ट एडवांटेज। अच्छा आपको देखे तो दूसरे ब्रांड्स में 1 आवर से लेके 2 घंटे तक कन्वर्शन पीरियड है। और पावर चला गया तो भी आपको कन्वर्शन मोड चले जाएगा। अच्छा नेक्स्ट वेरिएंट कलर सेल्फ कन्वर्टेबल 3-in-1। ओके और कन्वर्टेबल 3-in-1 में आपको नया मॉडल भी लॉन्च किए, द कर्ड मास्टर। कर्ड मास्टर ओके द कर्ड मास्टर 2020 में लॉन्च किया विथ ऑनियन ट्रे बास्केट अच्छा एंड सेम दिस द। इसमें देखेंगे तो आपको कट के लिए सेपरेट आपको डीआरडीए डिपार्टमेंट ऑफ डायरी इंस्टीट्यूट रहता है ना, Okay. वो सर्टिफाई करके ये दिस इज द सेपरेट डेडिकेटेड स्लॉट। ओके ये 1 लीटर का मिल्क आपको कर्ड स्टोरेज करेगा। अच्छा कितना टाइम? इसका टाइम आके 6 आवर्स टू 7 आवर्स। 6 आवर टू 7 आवर्स आपको 6 घंटे से लेके 7 घंटे में कर्ड प्रिपेयर होगा। अच्छा ओके ओके कार्ड कार्ड में भी हार्ड वेरिएशंस रहता है ना? सॉफ्ट कर्ड और Soft thick curd. curd बोल के रहते हैं। ओके सॉफ्ट कर्ड के लिए आपको अच्छा। 6 घंटे होगा, थिक कर्ड के लिए 7 घंटे में रेडी होगा। अच्छा ఇది बाहर भी हम सेट कर सकते हाँ सेट कर सकते हैं टाइम, आपको जो चाहिए वो सेट कर सकते हैं। थिक और थोड़ा इंडिकेशन आएगा हम। ओके और आपको कर्ड रेडी हो गया, सर्व के लिए रेडी हो गया बोल के सर्व पे आपको इंडिकेशन आएगा, इस्तेमाल कर सकते हैं। 3 डेज तक आप मैक्सिमम कंजप्शन कर सकते हैं। अब इसमें आपको टेस्ट 3 दिन तक नहीं बदलता। ओके मोस्ट हाइजीन एंड फॉर मनी सेविंग ऑप्शन इज द कर्ड मास्टर। और ये ऑप्शन आके आपको अभी आने वाले में नेक्स्ट मंथ में सीजन तक आपको दसरा तक आपको 394 लीटर्स में भी आएगा, 415 लीटर्स में भी आएगा बोल के। ये ऑप्शन सैमसंग में है और दूसरा मॉडल में है? नहीं अभी फर्स्ट टाइम इन द रेफ्रिजरेटर मार्केट में सैमसंग ही लॉन्च करा यही मॉडल। दूसरा Okay. कंपटीशन ब्रांड में कौन सा ब्रांड में भी नहीं है। देखें तो आपको नेक्स्ट वर्जन में कलर कस्टमाइज्ड कलर इंटीरियर के लिए 275 लीटर्स। अच्छा 275 उसमें प्राइस कितना था? प्राइस अप्रॉक्सीमेटली 32,000। 32,000 ओके नेक्स्ट 345 लीटर्स। इसमें जो आपके आगे आपको थोड़ा एडवांस्ड टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, ट्विन कूलिंग प्लस। ओके व्हाट इज द ट्विन? आप देखा गया तो फ्रीजर सेक्शन में एक फैन एंड एवापोरेटर अवेलेबल है, फ्रिज सेक्शन में फैन एंड एवापोरेटर अवेलेबल है। ओके इसके लिए इससे आपको इंडिविजुअल कूलिंग मेंटेन करता है ओके ये टेक्नोलॉजी। वो ऑर्डर नहीं मिक्स होता? ऑर्डर मिक्सिंग जीरो रहता, फूड फ्रेशनेस बढ़ जाता। ओके फास्ट कूलिंग भी? कूलिंग भी फास्ट होता आपको, ऑर्डर मिक्सिंग जीरो टोटल ओके द मॉडल। इसके लिए आपको 5-in-1 में फीचर भी अवेलेबल है इसमें। अच्छा व्हाट इज द 5-in-1 फीचर्स एक बार देखे गए तो इट्स द नॉर्मल मोड, आप डेली इस्तेमाल कर रहे हैं। ऊपर वाला फ्रिज पॉट, ओके नीचे वाला ऊपर वाला फ्रीजर पॉट, नीचे वाला फ्रिज पॉट। आपको ज़्यादा फ्रिज का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप इसमें देखा गया तो मोर स्पेस के लिए तो 5 फीचर्स देख सकते हैं आप। ओके बट आप भी कर सकते हैं, इसमें आपका फीचर भी अवेलेबल है। बट कलर देखे तो आपको 324 में 3 कलर्स अवेलेबल है। जैसे 340 इसमें सिल्वर अवेलेबल है, ब्लैक कलर अवेलेबल है, आपको लक्सी ब्राउन में भी मिलता। नेक्स्ट 394 लीटर्स। 395 लीटर का प्राइस? प्राइस देखा जाए तो MRP 50,850, ऑफर प्राइस आके आपको 43,000 ओके 500। ये लास्ट ईयर 3 स्टार था, अभी 2 स्टार में कन्वर्ट हो गया। आप देख पहले देखे ना, ऐसा पावर सेविंग में सेम है। और आपको इसमें कार्ड्स पे भी ऑफर है, अप टू 12.5% कैशबैक ऑफर भी अवेलेबल। वो इसमें भी सेम एज यूजुअली 345 लीटर्स 44,990 MRP है, 40,000 में आ रहा है आपको। इसमें सेलेक्टेड कार्ड्स पे 12.5% मैक्सिमम 6,000 का कैशबैक भी मिल जाता है। इसमें भी 40,990 का MRP है, 36,500 ऑफर प्राइस है, 12.5% कैशबैक ऑन सेलेक्टेड कार्ड्स। 324 लीटर्स का। अच्छा 21 ईयर्स का रियलिबिलिटी टेस्ट वीडियो क्या है? हाँ अच्छा बात पूछे। ये 21 ईयर्स आपको सिंगल डोर में भी अवेलेबल है इस साल का। ये 21 ईयर्स क्या है बोले तो आपको ये जर्मन बेस्ड कंपनी जो VDE सर्टिफाइड कर रहा है, VDE कंपनी, ये सारे कंपनियों को टेस्ट कर रही है कंपनी, और सैमसंग में भी टेस्ट किया है। ये टेस्ट करके आपको जिसका जो कंप्रेसर वैल्यू है 21 साल तक रियलिबिलिटी टेस्टेड है। आप जो इस्तेमाल करें तो 21 साल भी चलता है कंप्रेसर। ओके वारंटी?
वारंटी में देगा तो आपको कंप्रेसर पे देगा तो 10 इयर्स का कंप्रेसर वारंटी है, 1 ईयर तो टेक्निकल वारंटी सब ब्रांड में सेम रहता है, सेम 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 रहता। क्यों जाना है 10 इयर्स की कंप्रेसर वारंटी में देगा। अच्छा और इसमें ऑफर देगा